किसी का नाम तो नहीं लिया ना, मंत्री जी जवाब दे रहे हैं। सर, एज फार एज इलीगल माइनिंग इज कंसर्न, द स्टेट गवर्नमेंट हैज टू टेक एक्शन। टिल ब्लॉक इज अलोकेटेड आइदर थ्रू ए ऑक्शन और थ्रू एन अलॉटमेंट, टिल ब्लॉक इज अलोकेटेड आइदर वन ऑफ द आइदर ऑक्शन और द डायरेक्ट अलॉटमेंट टू द पीयूसी पीएसयू, देन इट कम्स टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉर द लीगल माइनिंग। टिल देन इट इज द स्टेट गवर्नमेंट हुच हैज टू लुक इन टू इट। If honorable member give the specific incident and the specific things what are happening in West Bengal, there are some complaints in the ministry about state, but if he gives specific about that, we will send a note to the West Bengal government. Question number 345, A.S. Muni Swami. Mananiya Sadasya. Mananiya Adhyaksha Ji. आपका तरफ से हमारा रेलवे मिनिस्टर को मैं क्वेश्चन पूछना चाह रहा हूं। नया बजट में हमारा कर्नाटक के नया रेलवे लाइन कौन से सब जुड़ा है, उसमें मेरा कोलार का नया रेलवे लाइन का क्या जुड़ा है क्या, उसमें आरओबी आरयूबी का है क्या, अगर नहीं रही है तो यूपी गवर्नमेंट 2011-12 में व्हाइट फील्ड कोलार कड़पा बेंगलोर का क्या पूजा करके उसको छोड़ दिया, उसको फिर भी शुरू करते है क्या, पूछना चाह रहा हूँ सर। सर, ऑनरेबल मेंबर कम्स फ्रॉम कर्नाटका, फ्रॉम माय स्टेट। व्हाइट फील्ड कोलार 53 किलोमीटर प्रोजेक्ट इज सैंक्शन सर इन 2011-12 विद द स्टेट गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका टू बियर द फुल कॉस्ट ऑफ लैंड एंड 50% ऑफ द कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ऑफ द रेलवे कंस्ट्रक्शन। लैंड एक्विजिशन हैज नॉट बीन डन बाय द स्टेट गवर्नमेंट एंड द विलेजर्स आर नॉट अलाउड टू सर्वे द डिस्पाइट ऑफ द प्रोग्रेस वी वॉन्टेड टू डू दैट। इवन द पोलिस हैव बीन डिप्लॉयड, द विलेजर्स आर नॉट अलाउिंग। And 53 kilometer, the government of Karnataka provides the land, the 53 kilometer project will be taken up by the railways. And regarding overbridges, if he gives specific overbridge wherever he is having any problem, that can be examined. Ramara sarkar rajya sarkar ka negligence mein aisa hua, ab hum sabhi chuna ke aaye, hum sabhi railway minister ke saath mein rehte hai, वो हमारा कोलार का व्हाइट फील्ड और बेंगलोर का कड़पा और बेंगलोर का क्या नायल लाइन बनने के लिए लैंड का क्या इश्यू है, हम भी साथ में रह के वो लैंड का इश्यू हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। दया करके हमारा रेलवे मिनिस्टर साहब उधर आके स्वाट इंस्पेक्शन करके उसको शुरू करना करके मेरे तरफ से मनवी। सर, आई विल कंसिडर द ऑनरेबल मेंबर्स रिक्वेस्ट, आई विल गो एंड एग्जामिन एंड विल सिट विद द कर्नाटका गवर्नमेंट देयर and any problems for the people of Karnataka, we are there. The government of India, Honorable Narendra Modi, Adaraniya Narendra Modi, vishesh Karnataka ke bare mein soch bhi karte rehta hai. Iske liye abhi hamara member naya chun ke aa gaya hai, unka feelings bahut hai, wahan ka kaam jaldi se karne ke liye examine karenge. Shri Deepak Adhikari. Thank you, sir. Sir, it's a request to the Honorable Minister, sir. In my Ghatal constituency, there is a place called Panskura. There is one of the most busiest railway line is situated in Panskura, near bus stand. There is a request to the Honorable Minister to construct an overbridge. We have applied for the overbridge for years after years. Nothing has been done yet. So it's a personal request because there are lakhs of people who pass that railway line and so many accidents happen because of that. So we request you, sir, to please take this matter as an urgent matter and please construct a railway overbridge over there. Thank you, sir. So I understand the honorable member's feeling, and almost all ROBs and RUBs have been taken in this government, sir. When Honorable Narendra Modi ji has assumed the office, he has given this specific instruction for the railways. We have to Atal Bihari Vajpayee change the situation of the roads in the country, and now Honorable Narendra Modi has taken a vision. The railway should connect each and every person without any hassle-free transportation. Honorable member has requested.
And if he gives the details to the our concerned officers, their GM and all, then that can be examined. Question number 346, Srimati Meenakshi Lekhi. Prashna Sankhya 346. माननीय सदस्य अध्यक्ष जी मेरा प्रश्न जो है वो अवैध माइनिंग को खनन को लेकर था जिसका कुछ पार्शियल उत्तर मंत्री जी ने एक प्रश्न के उत्तर में दिया है लेकिन उसी से जुड़ा हुआ दूसरा सवाल है कि अधिकतर जो माइंस हैं वो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में है तो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स जो है वो खुद गरीब हैं और अवैध माइनिंग की वजह से उनके ऊपर बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है तो सरकार कुछ कार्यक्रम ऐसा कर रही है जिसकी वजह से हम एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट को ऊपर उठा सके और साथ ही अवैध माइनिंग को रोकने के लिए के राज्य सरकारों के साथ मिलकर कुछ काम कर सके और कोलार माइनिंग से रिलेटेड मेरा प्रश्न एक और था कि कोलार माइनिंग क्या वापस शुरू करने का कुछ इरादा है आपका सर मैं हिंदी में रिप्लाई देने का कोशिश करता हूं जहां तक सवाल है माइनिंग का अदर देन कोल ये तो स्टेट सब्जेक्ट में आता है फिर भी मेजर मिनरल के लिए हमने माइनिंग सर्विलेंस सिस्टम हमने लगाया है जो 500 मीटर के बियॉन्ड जो होता है बाहर जो अगर माइनिंग होता है तो उसका सर्वेलेंस करके वो ट्रिगर होता है वो ट्रिगर करके हमने स्टेट गवर्नमेंट को मार्क करके भेजते हैं एंड स्टेट गवर्नमेंट उसके लिए कार्रवाई करना चाहिए ज्यादातर स्टेट गवर्नमेंट किया है जहां तक अवैध खनन है उसके बारे में मैं ये बोल सकता हूं मेजर मिनरल के लिए तो हमने की है उसका तो फिगर तो हमने अभी तक फर्स्ट फेज में मेजर मिनरल में 296 ट्रिगर्स आए थे उसमें 287 वेरिफिकेशन हुआ है 47 केसेस अभी होने का बाकी है 47 केसेस में केस लगा हुआ है प्रश्न है आप जो अवैध खनन एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में बारे में बता रहे हैं उसमें तो माइनर मिनरल्स के लिए स्टेट गवर्नमेंट तो एक्शन लेना चाहिए टोटल ये मिनरल जो है दैट कम्स अंडर द परव्यू ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट दैट्स व्हाई दिस ऑल्सो द माइनिंग सर्विलेंस सिस्टम सेंट्रल गवर्नमेंट हैज डेवलप्ड इट एंड प्रोवाइडिंग द डिटेल्स व्हिच आर गेटिंग थ्रू दिस एमएसएफ वी आर सप्लाइंग टू द स्टेट गवर्नमेंट अल्टीमेटली स्टेट हैज टू टेक एक्शन And Government of India Mines Department, we have requested all the state government to bring all minor minerals also in the ambit of this. माननीय सदस्य कोई सप्लीमेंट्री पूछना चाहते हैं कोलार माइन को दोबारा शुरू करने के कुछ इरादा है कोलार माइनिंग में ऐसे तो बंद बहुत दिन से पड़े हैं हम आपके सुझाव के बारे में हम मंत्रालय में चर्चा चल रहे हैं मैं बाद में आपसे बातचीत कर